एक बटुक ब्राह्मण आया है बलिराजा तेरे द्वारे पे। एक बटुक ब्राह्मण आया है बलिराजा तेरे द्वारे पे। एक बटुक ब्राह्मण आया है बलिराजा के दरबारे पर। तेरे बलिराजा तेरे द्वारे पे, बलिराजा तेरे द्वारे पे, बलिराजा तेरे द्वारे पर, एक बलिराजा के द्वारे पर। एक बटुक ब्राह्मण आया है बलिराजा तेरे द्वारे पे। एक बटुक ब्राह्मण आया है बलिराजा तेरे द्वारे पर। जय हो हरिदेव पावन भगवान की जय। और क्या कह रहे हैं भगवान पावन। सुन एक नाम तेरा आया, सुन एक नाम तेरा आया, कुछ लेने की आशा लाया, कुछ लेने की आशा लाया, कुछ लेने की आशा लाया, कुछ लेने की आशा लाया। और छोटा सा वेश बनाया है, छोटा सा वेश बनाया है बलिराजा तेरे द्वारे पे। छोटा सा वेश बनाया है बलिराजा तेरे। कैसा स्वरूप है भगवान वामन का। माथे पे तिलक शिशु पे छाता, माथे पे तिलक पे छाता, माथे पे तिलक शिशु पर छाता, माथे पे तिलक शिशु पर छाता। और हरि नाम की रटन लगाया है, हरि नाम की रटन लगाया है बलिराजा तेरे द्वारे पे। हरि नाम की रटन लगाया है बलिराजा तेरे द्वारे पे। बलिराजा तेरे द्वारे पे, बलिराजा तेरे द्वारे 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 पे। प्रेम से बोले वामन भगवान की।